सगळ्यांना काढायचं. हां ये सब खस्सी है देवा भाई के, और इनका भी रेट ओपन करेंगे. खाली पट्टा बांधे हुए बकरी बिके हुए हैं. चलेगा. माशाल्लाह एक नंबर बकरे. सब खस्सी है ना इसमें? हाँ सब कुछ. बाइक गिरा दी. ये बात उधर खड़े रहे जरा. ये देवा भाई तुम 2 साल से किधर गायब है पहले वो बताओ. गायब नहीं हूँ, वो मार्केट में हूँ, ऐसा है नहीं. रिजवान भाई इनको जरा इधर लाओ. तो क्या दिखा रहे तुम आज इधर? आज इधर अपन कस्सी बकरे दिखा रहे हैं. अब कितना टाइम हुआ तुमको लाके देवा भाई? ये 2 महीने हुए हैं बकरे लाके. देवा भाई तुम्हारे अंडुल जो नाम से तुम फेमस हुए, तुम अभी अंडुल भी है हाँ लेकिन थोड़े कम वेट वाले. कम वेट वाले हैं. तो ये 2 महीने से इधर ही सेट है ना देवा भाई? हाँ. ठीक है, तुम 2-3 दिखा दो बड़े बड़े बकरे, और फिर कितने में क्या है? ये सब बकरों का रेट है 550 रुपये kg. ओके. और अगर तुम तुरंत में लेके जाना चाहते हो तो लेके जा सकते हो. अगर रखेंगे तो दिन का 100 रुपये चार्ज रहेगा. दिन का 100 रुपये चार्ज देगा जब तक लेके नहीं आते हैं. तक लेके नहीं जा सकते. ये सब खस्सी बकरों का. खस्सी बकरे सोजाब का माल है सब. अच्छा, ये बकरा है, ये 4 दांत है. 4 रात का. हाँ, रहेगा 60 kg का रहेगा. 60 kg का रहेगा. 60 kg रहेगा. तो ऐसा कुछ है कि 80 के ऊपर का अलग रेट है या सबका सेम रेट है? सबका सेम रेट है. सबका सेम रेट रहेगा, 60 राइट? kg से लेके 80 kg तक का सबका सेम रेट है. ओके. ये सब कब मैक्सिमम कितने वजन वाले इसमें? 45 से लेके 80 kg तक के बकरे हैं. 45 से 80 किलो के. और कोई एक साथ लेगा तो कुछ डिस्काउंट रहेगा अगर बात करेगा तो? वो कितने लेना पड़ेगा एक साथ तो डिस्काउंट मिलेगा? 10-20 बच्चे. मिनिमम 10 बच्चे रहेगा. सब गुलाबी है कि इसमें दूसरे भी है? नहीं है, सब मिक्सअप है इसमें. कोई एक हैवी बर्गर दिखाओ. ये 85 किलो का. 85 kg का है. बस. ये आते हैं अभी. और कोई है इसमें एकदम कोई अच्छा हाइटेड बड़ा वाला वो दिखाओ. ये खस्सी है अंडुल है? हाफ खस्सी है. लेट खस्सी हुआ है. अच्छा माशाल्लाह एक नंबर. सब बकरे एक्टिव है देवा भाई यहाँ? हाँ सब बकरे एक्टिव. तो ये सेट है ना लोगों जो कुछ मेडिसिन वगैरह हो गया इन लोग का? मेडिसिन वगैरह हो गया है. अच्छा, कई सर्विस कौन से चालू रहता है. क्या क्या हो गया इन लोग का मेडिसिन? इनका पीटीआर करके हुआ है. अच्छा, कीड़े का दवा देके हुआ है. ओके. अभी लगता है हो गया. ठीक है. तो ये किधर आना पड़ेगा? अपना शालीमार गोट फार्म है, उधर ही आना है. शालीमार गोट फार्म पे ही ना? ये आपके घर के पास ही है ना? हाँ घर के पास. ठीक है. ये अभी एम्स एग्रो से भी चल रहा है. एम्स एग्रो से. ओके ठीक है देवा भाई. तो अगर किसी को ऑनलाइन ही बुक करके उसको भेजना रहा तो कैसा रहेगा? मतलब अगर मुंबई में ही रहेगा वो भाड़ा दे देंगे. गाड़ी का आप भिजवा दोगे गाड़ी के भाड़े से भी? अगर कोई स्क्रीनशॉट लेके या कुछ करके भेजेगा तो गाड़ी भाड़ा खाली देना पड़ेगा उन लोगों को. ओके, गाड़ी भाड़ा देना पड़ेगा. ठीक है, मैं उधर जाता हूँ पहले, फिर तुम एक साथ वो कर दो, भेज दो सबको वीडियो बनाना. ये शालीमार का फ्यूचर ये है. लाओ भाई लेके आ जाओ.
तो ठीक है देवा भाई, 550 रुपये kg। हाँ यही आपके पास वेट मशीन भी है ना, हाँ तो कोई डायरेक्टली आप वीडियो भी भेज देंगे अगर किसको फाइनल करना रहा तो हाँ रेट के हिसाब से। हाँ, कोई भी अगर स्क्रीनशॉट भेजता है तो आप, तो भी चलेगा, है ना, जो फाइनल करेगा आप उसको फिर उसका वेट करवा के उतना प्राइस मंगवा लेना ऑनलाइन में, है ना, चलेगा। तुम्हारे से भी कोई होगा तो मेरे को बोल देना। हाँ हाँ, वो जो भी है चलेगा। ठीक है, खस्सी की वीडियो एंड करते हैं, अभी अंडुल का देखते हैं। लौटे देवा भाई, हाँ हाँ, इसमें कितने दांत से कितने दांत तक है? ये भी 2 दांत से 6 दांत तक है बकरे। 2 दांत से 6 दांत तक। हाँ, 45 kg से लेके 55-60 किलो के है। अंदर घुसता अपन यही बना लेते हैं, तुम ऐसे ही राउंड घुमा दो उन लोग को एक। लॉक लगा है। अजय, चाबी इसका? तो जाने तो फिर यहीं से दिखा लेते हैं, कोई मसला नहीं, अगर नहीं लाएगा तो इसका भी सेम रेट रहेगा ना देवा भाई? हाँ हाँ, अंडुल निकाल दो इधर, अंडुल हाँ, किधर निकालेंगे अपन? चलेगा, एक मिनट इसका वीडियो निकाल लेना। छोटे भी बकरे हैं, 40-45 किलो वाले बकरे भी हैं, बड़े बकरे भी 80 किलो वाले। जिनको देखना मैं नाम नंबर वगैरह डालूंगा, पर खस्सी बकरों का ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो सबका निकालना मुश्किल रहता है, तो आप लोग इसी में देख लीजिए। या तो जिनको सिर्फ वेट के हिसाब से लेना है वो लोग वेट के हिसाब से, जो भी बकरा उनको इधर इसमें दिख रहा है थोड़ा बहुत, वो उनको स्क्रीनशॉट लेके भेज दीजिए, और फाइनल करने के बाद फिर वज़न का वीडियो मंगवाइए, टोकन डाल के वज़न का वीडियो मंगवाइए। ठीक है, वो जो भी है वो किलो पे लाइव वेट दे के आपको उस हिसाब से पैसा 550 के हिसाब से बता देंगे।